अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम किसी चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। अगर ये आपको अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो। अभी मैं ये हर चीज़ है, अभी इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो ये निकली है, मैं आपको बजा के दिखाता हूँ। कहाँ है? पता नहीं बैठती नहीं। और ये लट्टू है, मैं आपको लट्टू ही एक दिखा देता हूँ। मैं और तेज और अभी आपको मैं दूसरी दिखाता हूँ। अभी इसको निकाल, ये मकनातीस निकले। ओ ये देखें, ओ किधर गया है? थोड़ा भी मैं आपको दो। चलो अभी वो भी मिल चुके हैं। ये देखो, अभी आप लोग अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें। और ये हर चीज़ है, फाइनल चीज़ है। ये उसका पैकिंग थी मकनातीस की।